भाई लोगों, आज और मेरी प्यारी बहनों, बेसन का हलवा। ये बेसिकली हम लोग बना रहे हैं उन लोगों के लिए जो बीमार पड़ जाते हैं, जिनको कोल्ड कफ होता रहता है। तो इसको खाने से ना तुम्हारा कोल्ड कफ सही हो जाएगा, सारा कफ निकल आएगा। ये देसी घी डाल दिया है मम्मी जी ने, और ये डल गया है बेसन। 1 चम्मच 2 चम्मच, क्योंकि हम सिर्फ एक इंसान के लिए बना रहे हैं जो कि हमारे घर में बीमार हो रखा है। वो मेरा भाई है, उसे कोल्ड कफ हो गया है। अब इसको हम भून लेंगे। वाह मम्मी, ततड़ ततड़। देखिए, अब पीछे बैकग्राउंड में जो आवाज आ रही है, ये लोग प्लान कर रहे हैं वीकेंड पे क्या करना चाहिए। ये देखिए, भून रहा है ये हमारी मम्मी है। मम्मी जी से भी मिल लो, हमारी प्यारी मम्मी, स्वीटी क्यूटी मम्मी, इतनी प्यारी मम्मी है मेरी। बहुत बढ़िया। ये भून रहा है और साइड में हमारी चाय चढ़ी हुई है, शाम की चाय, शाम की तड़की चाय। जो सर घूमेगा ना फिर तो सर। 1 चम्मच घी और डाला है। घी हमें ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम एक बीमार इंसान के लिए बना रहे हैं, तो हमें ज्यादा घी नहीं डालना है। अब देखिए, ये भुनने लगा है, स्मेल आ रही है, वो आपको नहीं आएगी। वाह भाई, ये तो मम्मी भुन गया। अब आप इसको बना दो। कम ऑन। देखो भाई, ये भुन चुका है अच्छे से। अब इसमें 1 चम्मच, छोटी चम्मच अजवाइन जाएगी। क्यों जाएगी अजवाइन, ये मैं आपको बताऊंगी, बने रहिए वीडियो में। तो मम्मी अब डालने जा रही है 1 चुटकी काली मिर्च। अब ये भी क्यों डाला है हलवे में, इसके लिए भी रुके रहिए। इसमें चली गई है अजवाइन और काली मिर्च, बढ़िया स्मेल आ रही है। अब क्या जाएगा मम्मी इसमें? काजू और बादाम। अच्छा, ये काजू और बादाम भी जाएंगे। और इसमें से जाएगी थोड़ी। चलो अब डाल दो मम्मी, रुक जा, वो दे चक्कू दी। किशमिश और सब डाल दो ऐसे ही। अच्छा, कूटेंगी अब, ये कुटाई होगी। बहरूपिये लोग पीछे से बोलते हुए, ये देखो कैसी बातें हो रही हैं। इग्नोर करिए, इग्नोर द फालतू नॉइस। ये डल गया है आपके ड्राई फ्रूट्स। अब मम्मी इसमें डाल दो आगे। अब इसमें पानी डलेगा। ओ, लाइट चली गई, लाइट चली गई। अब हमें कैसे दिखेगा? आईफोन होते हुए भी बेकार है ये तो। क्या इसमें लाइट? अब ये चीनी गई इसके अंदर। भाई 1 चम्मच चीनी तो बनती है ना, वरना स्वाद कैसे आएगा हलवे का। अब ये खदकेगा, गाढ़ा हो जाएगा। देखिए, ये फिर से बता रही हूँ, आप ये मत सोचिएगा कि ये कैसा हलवा है। भाई ये पेशेंट वाला हलवा है, जो कोल्ड कफ से पीड़ित हैं, परेशान है, उनके लिए है ये। ये आपका हलवा बन के रेडी हो गया बेसन का। इसको खाएंगे ना तो आपका सारा कोल्ड कफ चला जाएगा, एकदम बढ़िया तबीयत हो जाएगी, मजा आ जाएगा। ओके बाय बाय।